अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी ओवरलॉक करने का तरीका जो हम लोग सिंगल कंप्यूटर मशीन से किस तरह करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि नए आने वाली तमाम वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। अब मैं आपको बताऊंगी ओवरलॉक करने का तरीका कि हम लोग ओवरलॉक किस तरह करेंगे। सबसे पहले हमारी जो मशीन जो हमने ऑन किया ये देखें, ये 0 पे सेट है। तो हम लोगों ने इस गोल वाले को घुमा के ओवरलॉक नंबर 2 पे आना है। ये ओवरलॉक का नंबर जो है ये 2 है, ठीक है। ओवरलॉक नंबर 2 पे आना है। तो ओवरलॉक नंबर 2 पे आने के लिए हम लोग जो है इसको घुमा के 1 पे फिर 2 पे सेट करेंगे। ये हमारी 2 पे आ गई है। अब हमारा इससे हम लोग ओवरलॉक करेंगे। अब मैं आपको बताऊँगी हम लोग ओवरलॉक किस तरह करेंगे। अब ये हमारे पास ये शेल्ड है, मैं आपको ये ओवरलॉक करके बताती हूँ कि हम लोगों ने इसको ओवरलॉक कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग कपड़े को मशीन में रख लेंगे। मशीन में रखने के बाद हम लोग इस तरह से इधर से बटन दबा देंगे और हमारी मशीन कपड़े को ओवरलॉक करना शुरू कर देगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जैसा देखें ओवरलॉक हो गया है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास और वीडियोस पहुंचती रहें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।